बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको एक बार फिर KPK की एक बहुत ही खूबसूरत वादी में लेकर आई हूँ। मैं अपनी चैनल्स के बारे में और वीडियोस के बारे में हमेशा ये दावा करती हूँ कि जितनी वीडियोस आपको यहाँ नज़र आएंगी वो आपको YouTube पे कहीं भी नहीं मिलेगी, क्योंकि जितनी भी मैं आपको ये जगह दिखा रही हूँ ये इतनी फेमस नहीं है। और ये वीडियोस अपलोड करने का मकसद ही ये है कि ये जगह आप लोग आकर देखें और आपको अंदाज़ा हो कि जो बहुत फेमस जगह है उनके मुकाबले में ये जगह किसी तौर पे भी कम नहीं है। ये देखें, साफ़ और शफाफ आसमान, खूबसूरती, खामोशी और ऊंचे ऊंचे दरख्त। KPK बहुत ही खूबसूरत है। आप इसकी किसी भी इलाके में चले जाएं, किसी भी गांव में चले जाएं, उसकी एक अपनी खूबसूरती है, एक अपना अंदाज़ है और जो आपको उसकी तारीफ़ करने पे मजबूर कर देता है। मैं काफ़ी बुलंदी पे खड़ी हूँ और थोड़ा सा मैंने वीडियो स्किप करके आगे की तरफ आई हूँ। नीचे ये देखें, ये जी कितनी हरियाली है। आप इमेजिन करें कि एक सीन है, पहाड़ हैं और साइड से दरमियान में से बहता हुआ, ज़ोरों शोर से बहता हुआ। इसकी आवाज़ बहुत ज़्यादा थी दरिया की। रवानी देखें इसकी और साइड पे ग्रीन बेल्ट देखें आप, और इतना तेज़ बहाव है इस दरिया का। ये नॉर्मल कंडीशन में है, लेकिन जब बारिशें होती हैं और उस बारिश में जब तूफ़ानी आ जाती है तो इसका बहाव देखने वाला होता है, क्योंकि पहाड़ काफ़ी ऊंचे हैं। पहाड़ों से जितना पानी बारिश की वजह से बह के इन दरियाओं में शामिल हो जाता है। ये साइडों पे भी आपको छोटे छोटे जगह बनी हुई नज़र आ रही हैं। यहाँ लोग आते हैं और थोड़ी देर के लिए स्टे करते हैं। आसार नज़र आ रहे हैं कि लोगों ने यहाँ आना शुरू कर दिया है। और ये दरिया की कटाव और बहाव भी नज़र आ रहा होगा आपको। बहुत ही खूबसूरत जगह है। जब आएंगे, देखिए बारिश के बाद का सीन है ये। आपको वहाँ थोड़ी बहुत बारिश में की हुई हो रही है ना, कि नज़र आ रही होगी आपको, जगह गीली गीली है। तो बारिशें तो यहाँ बहुत ज़्यादा होती हैं, इसलिए आपको हर चीज़ साफ़ सुथरी, निखरी हुई और धुली हुई नज़र आती है। कहीं भी आपको कोई डस्ट नज़र नहीं आएगी, बहुत साफ़ और शफाफ। ये देखें जनाब, ये आपको पता है क्या है? ये पानी के बहाव को, जो दरिया का पानी होता है उसके बहाव को एक मखसूस तरीके से मोड़ा जाता है और इसके ज़रिए चक्की चलाई जाती है जिसमें आटा पीसा जाता है। यानी जिस ज़माने में बिजली नहीं होती थी तो जब लोग गंदम को किस तरह पीसते थे, ये वो छोटा सा घर है। ये मैंने आपको पहले भी एक वीडियो में दिखाया था, अगर आपको याद हो। तो ये आटा पीसने की बहुत पुरानी मशीन कह सकते हैं, कि जिसके लिए बिजली की ज़रूरत नहीं है, पानी के बहाव से चलने वाली है। पिछली वीडियो में देखिएगा, उसमें काफ़ी तफसीली मैंने बताया है। जब मैं इस तरफ आई थी तो ये आपको सोचा कि दोबारा दिखा दूं, क्योंकि यहाँ भी ये मौजूद थी। ये देखें, पानी का बहाव देखें, जो दरिया दिखाया गया था उसके पानी के बहाव को मखसूस रफ्तार के साथ मोड़ दिया गया है और उसके बाद इसको नीचे दोबारा वापस दरिया में छोड़ दिया जाता है। उम्मीद है आपको पहली वीडियो की तरह ये वीडियो पसंद आएगी। लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट्स ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।